चलो इसे फर्क फेंक देना। फेंक दो, कचरा लेके आ गई ना। तुम्हारा कचरा कभी नहीं छूटने वाला है मैडम। सुबह बोल कचरा फेंकना यहाँ एक हम लोगों को बहुत बड़ा ड्यूटी हो गया भाई। वैसे वेरी वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल। टुडे आई एम गोइंग टू रिप्लेस माई व्हीकल्स टायर्स। टायर की खोज में निकले हैं, हम देखते हैं कहीं बढ़िया टायर मिल जाए तो रिप्लेस करना है। Careful, one of the doors is open. Please check. देखो इस गाड़ी का Careful, सेंसर में पता नहीं one क्या of हो the जाए, doors is open. Please बार बार यही check. बोलता रहता है। देख लो कोई You खुला wear तो your नहीं। seat belt for a safe drive. उधर तो सब बंद है। You wear your सब बंद है। चलो फिर बहुत जोर धूप है तो चश्मा तो लगाना ही पड़ेगा। क्यों मैडम? एसी ऑन कर देता हूँ। देखो बैंगलोर का सीजन में देखो अभी यहाँ गर्मी लग रही है, एसी ऑन कर रहा हूँ मैं। ठंडी की नॉर्थ में दिल्ली में उधर यूपी बिहार झारखंड में तो कड़ाके की ठंड पड़ रही है। एक्चुअली टायर मेरा कमज़ोर हो गया, चलती भी है गाड़ी भी चलती है। अब देखते हैं अच्छा टायर कोई मिल जाए, अच्छी ग्रिप वाला, तो 2 तो कम से कम इमीडिएट चेंज करा लूँगा मैं, और अगर पॉसिबल हुआ तो 4 कर दूँगा। चलते हैं देखते हैं अब जैसा होगा। Careful, one of the doors is open. Please. अच्छा, इसका तो सही रहता है। पीछे तो नहीं खोला। कोई नहीं खोला है, इससे कुछ प्रॉब्लम है सेंसर से। अभी वो भी दिखवा लूँगा, अरविंद आएगा ना वहाँ, उसको बोलूँगा कि यार ये बहुत चिल्लाता है, परेशान कर रखा है, थोड़ा इसका मुंह बंद करवाओ। तो देख लेगा फ्यूज वगैरह है यहाँ कि पूजा नहीं। हुआ हैं? राम का तो राम भगवान आ गए हैं हमारे देश में अपने वापस 500 वर्षों के बाद, तो ये पूजा तो हो गई, खुशियाँ तो है ही। इधर नहीं फेंके। और ये खुशियाँ एक्चुअली केवल हम ही लोग को नहीं, सबको है। बच्चे हों, बड़े हों, बूढ़े हों, सबको खुशी मिली है। क्योंकि कोई चीज़ इतने हज़ारों वर्षों तक दबी रहे और फिर खुलासा हो तो अच्छा लगेगा ही। Careful, one of the doors is open. Please. वो बात करते करते अपने आप बंद हो जाएगा। चेक करो एक बार, देख लो क्या। चेक करना है क्या? कर लेने से अच्छा रहता ना। तो गाड़ी रोकना पड़ेगा। तो आगे आगे गंदा है इधर, आगे यहाँ गंदा नहीं होगा, देखो इधर गंदा है, पूरा गंदा है इधर। उतरेंगे कब? आगे चले ना दुकान के पास। मैं बोला ना इसकी बदमाशी होती है, जहाँ भी चलो ना इससे, तो ये बस अपने मूड में परेशान करने का ठेका ले रखा है। देखो मैं भी कैसा आदमी हूँ, हैंड ब्रेक ऑन और गाड़ी चला रहा हूँ। हंस रही हो क्यों? हैंड ब्रेक ऑन और गाड़ी चला रहा हूँ, हंसने का इसमें क्या बात है? देखो यार, एक तो गाड़ी पीछे पड़ा हुआ है, एक बीवी पीछे पड़ी हुई है। सर ये रोड भी ऐसे ही है, कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है तो जगह भी नहीं मिलता है। तो ट्रैक्टर है तो ये है तो वो है तो डंपर है, दुनिया भर के देखो कैसे करके रखा है। Careful, one of. Please check. ये तो बंद हो जाएगा, ये Careful, बंद one हो of the जाएगा। doors is open. Please. इधर भी बना है। पूरा बना रहा है। कितना अच्छा पेड़ हो रहा था, सब कट हो गया। बहुत ज़्यादा ही डेवलपमेंट हो रहा है ना ये। बेंगलोर डेवलपमेंट अथॉरिटी Careful, BDA one of the doors. सब करा रहा है। बढ़िया है, हम लोग के लिए आने वाले दिन में बहुत। Careful, one of the doors is open. Please check. अभी भी चेक किया हम लोग, फिर भी ये बोल रहा है। यही चीज़ उसको बताना है मैकेनिक को। आज वैसे शांत है, उतना ट्रैफिक नहीं है ना। तो कल सारा हाँ नहीं तो देखो ना यहाँ, बाप रे बाप, दिवाली मनाया यहाँ हम लोग है। चल नहीं पाते थे, इतना ट्रैफिक था। नहीं आज तो- कल सारा रात बोला है ना, सब पार्टी किया है, दिवाली मनाया है। वैस एग्जैक्टली वही बात है। इसीलिए सब अभी सो रहे पार्टी हैं। के चक्कर में सब सो रहे होंगे, अब उठेंगे लेकिन। कोई नहीं रुकेगा, सबको जल्दी। हम लोग रुकने के लिए है ना। Careful, one of the doors is open. Please check. One of the doors is open. Please check. देखिएगा
चली गई किनारे। वो लड़का जो है ना बेलमुंडा टाइप, हाँ उसको मैं देखा हूँ कहीं, जाना हुआ है लड़का। चेहरा मुझे ऐसा लगा कि देखा। हाँ हाँ, इसीलिए तो बता रहा हूँ। हाँ। है वो तो। Careful, one of the doors is open. यार लगा दिए हैं कितना देर तक घूमते रहोगे, सब बंद है लेकिन यहाँ पे कंटिन्यू काम शुरू हो रहा है। गेट दिया गया है, बनाया गया बर्गर का फ्लैट। वो सही है, चलेगा ना? ऐसे भी देख सकते हो, है ऐसे ही बैलेंसिंग होकर पीछे चला जाएगा। उसको बैलेंसिंग करके अपना मार अच्छा, हमारा लंच हो गया। और कैसे दिखा रहा हूँ? और है कि नहीं? ये ठीक है, ये सही है। और ठीक है। ओह, आउट है ना? वेट नहीं है अंदर है। हाँ, एक्चुअली है ना, गड्ढा पूरा खुला वेट नहीं, वेट नहीं। वो गड्ढा में जब गाड़ी जाता है ना, हाँ तो ये मेरा गाड़ी खुल के तैयार है। इधर से जीरो हो गया, देखो अच्छा अच्छा, अच्छा जीरो हो गया ना? जीरो हो गया। हाँ, एक साइड हो गया। अभी उधर डालेगा, उधर हो गया। ये और डाल। ये पूरा चला गया ना? ಗಾಡಿ ಎಲ್ಲಿ ಗಾಡಿ ಆಯ್ತು ಏ ಪರವಾಗಿಲ್ಲ यहाँ क्या करेगा?
कर लो खींच लो। नहीं ना इसको इतना दे दो, 1 घंटा से हम लोग सब कुछ ठीक ठाक करा के गाड़ी उड़ी से एकदम फर्स्ट क्लास करा के निकल पड़े हैं घर के लिए। देखो मोटरसाइकिल दोनों ऐसे खड़े रहते हैं ना लोग रोड पे, लग जाएगा तो बोलेंगे कि लग गया। एक्चुअली प्रॉब्लम हुआ, मैं सोचा 2 टायर फॉर्च्यूनर के लगा दूं पीछे, लेकिन हमारा गाड़ी जो है ना इसका सेंसर अलाउ नहीं किया। उसको लेके ट्रायल दिया 3 बार, फिर उसको चेक कराया, फिर चेंज कराया, चल गया। मैं सोचा बड़ा टायर लगा दूंगा, बट नहीं हुआ, एक्सेप्ट नहीं किया। फिर वही सेम लगा के सुबह से निकला हूँ, बस अभी वापस जा रहा हूँ। बट एक चीज़ होता है यार, जब से मैं यूट्यूब बनाने लगा ना, प्यार मोहब्बत दुआएं बहुत ज़्यादा मिलती हैं। 3-4 आदमी आ गए, बोले सर गाड़ी देख सकता हूँ। बोले देखो भाई आपकी गाड़ी है। उन्होंने देखा, फ़ोटो लिया, उसके बाद अप्रिशिएट किया, बोला सर क्या था। एक्चुअली क्या होता है ना दोस्तों, साउथ में सबको ज़्यादा नहीं वैल्यू अभी, लोग नहीं जानते उतना। कुछ लोग हैं बट जनरल लोगों को ये दिमाग में नहीं आता कि यार कैम्पर वैन भी कोई चीज़ होता है, नहीं होता है। वो लोग देख के आश्चर्य करें, लोग भीड़ लग गई, 10-15 लोग खड़े हो गए। मैं सबको एक्सप्लेन करना पड़ा कि ये किचन है, ये सामान है, ये ऐसे है वैसे। तो कहने का मतलब है ऐसे चीज़ों में तो मज़ा आता ही है भाई, जब आपको कुछ किया और उसकी वैल्यू मिल रहा है तो इससे बढ़ के और क्या चाहिए यार। और इतना ज़्यादा प्यार मिलता है लोगों से ना, हाँ, बहुत ज़्यादा प्यार मिलता है, तो मज़ा आ जाता है। सबसे बड़ा रिवार्ड तो वही है। बस प्यार चाहिए, लोग प्यार। अब हमारा एक लंबा टूर होने वाला है, मैं अभी तो डिस्क्लोज नहीं करूँगा, इसीलिए गाड़ी का सर्विसिंग वगैरह करा रहा हूँ। अभी कल परसों भी कराऊँगा। फुल चेकअप होने के बाद हम लोग निकलेंगे और अराउंड 15 डेज़ का ट्रिप है साउथ का ही। मैं निकलूँगा तो आपको बताता जाऊँगा। इसलिए पूरा सर्विस करना तो गाड़ी का बनता है। हाँ, पूरा सर्विस करा के ही निकलेंगे भाई, ऐसे नहीं निकलेंगे। लंबा सफर है। आज टायर का काम हो गया, अभी कल में कुछ काम करा लूँगा, हो जाएगा 1-2 दिन में फिनिश करके उसके बाद चल पड़ेंगे। फिर हम लोग मियाँ बीवी राजी तो क्या करेगा काजी, बस नेचर की गोद में खेलेंगे, घूमेंगे फिरेंगे, फिर ऐश करेंगे और क्या। और आप तो आ ही गए हैं। शाम हो गई, सुबह से निकले शाम में, कुछ खाया पिया भी नहीं। तो बेंगलोर का ट्रैफिक थोड़ा सा बड़ा ख़राब है, एक्चुअली इतना ख़राब है ना आप कह नहीं सकते। और बेंगलोर में रोड की बड़ा दिक्कत है। अभी का सर्वे एक आया था 2 दिन पहले, हमने देखा बेंगलोर में 2 व्हीलर्स 4 व्हीलर्स मैक्सिमम हो गया इंडिया में सबसे ज़्यादा। अभी दिल्ली को भी किसी मामले में पार कर दिया, हालांकि पोल्यूशन इतना नहीं है, बट रोड यहाँ का संकीर्ण है, छोटे छोटे रोड है, अब जहाँ जाओगे ट्रैफिक ही मिलेगी। और शाम सुबह तो कहना क्या, तो सब जगह का वही। फिर भी हम लोग की हैबिट हो गई थी, बस चलता है, चल रही कट रही जिंदगी। देखो ऐसे ऐसे भाई साहब चल रहे हैं स्कूटर, ना हेलमेट ना कुछ, और वो जिग-जैग कर रहे हैं, उधर से आए इधर से आए लड़का, चल दिया। लग जाने से कार वाले की गलती। अच्छा, जिस इलाके में चल रहा हूँ थोड़ा सा इलाका हैवी से, इसको नॉर्मली मिनी पाकिस्तान बोलते हैं। तो कहने मतलब ऐसा कुछ नहीं है, बट कंजेस्टेड वो जो ये है ना, मैक्सिमम लोग कि दुकानदारी गाड़ी वाड़ी सब रोड पर आ गया है। तो क्या करोगे भाई, झेलना तो पड़ेगा ना, चलना मुश्किल हो जाता है। चलिए कुछ खाया जाएगा, कुछ तो खाए नहीं है। अब इधर क्या खाओगे? इधर नहीं खाएंगे, थोड़ा और आगे अपने सामने कॉलेज के पास।
हाँ, नहीं तो भवानी में चलते हैं, वड़ा पाव मिल जाएगा भवानी में। यस यस बड़ा पाव खाएंगे छक के एकदम आराम से। हाँ, पाव भाजी वड़ा पाव ऐसा बढ़िया बनाता है, राजस्थानी है, हाँ। मेरा दोस्त भी है वो। सही बोले ना, बस वहीं चलते हैं। क्योंकि अभी हर जगह खाना बनाने में कम से कम तो 1 घंटा तो लगेगा ही, पेट में कुछ नहीं जाएगा पेट में चूहे नहीं घोड़े दौड़ रहे हैं। तो खाना भी बनाना बहुत मुश्किल है। कुछ तो दाना पानी डाल लें, क्योंकि बाहर का हम लोग को खाने की उतना आदत है नहीं। अब ज़्यादा से ज़्यादा इडली खाते हैं, तो अभी तो इडली खा नहीं सकते, तो भाई चलो अभी वड़ा पाव का समय, वड़ा पाव खाएंगे। अच्छा भी लगता है। हाँ, वड़ा पाव मस्त है। देखिए कितना ट्रैफिक है। सब हिलने का नाम नहीं लेते, जो करना है हमें ही करना है। ऑटो वाले बस वाले तो इतने ये होते हैं ना, क्या बोलूँ उसको, बेशरम। देख के गाड़ी के सामने आ जाएंगे, अब करो क्या करना। वैसे चलाते हैं गाड़ी ना, जैसे लगता है कि एकदम तुरंत पहुंच जाएंगे 2 मिनट। वो ट्रैक्टर चला के गाड़ी चलाना सीखे, सीधे ट्रैक्टर से बस में, टैक्सी में, कार में आ जाते हैं, तो उनकी भी गलती नहीं है। सब्जी लेना था, लिए नहीं, चलो सेवा करके बन रहा है, कुछ क्लीन हो रहा है लगता है। पानी डालता है कुछ यहाँ पर, ये कुछ शक कर रहा है, खींच रहा है, गंदा पानी निकाल रहा है। शाम के वक्त कितना ज़्यादा भीड़ रहता है। हाँ, अभी सब जगह क्लीन कर रहा है। पूरा पूरा सब। हाँ, इधर भी कर रहा है। चलिए दोस्तों, अब हम लोग भवानी पहुंच चुके हैं। कुछ अब वड़ा पाव खाते हैं, हाँ, उसके बाद घर की तरफ रुख करेंगे, प्रस्थान करेंगे। अब चिंता किस बात की, राम भगवान आ ही गए हैं, राम राज आ ही गया। राम राजा ही बस है, भगवान जी एंजॉय तो- करेंगे। भगवान जी तो साथ में है ही है। पता है जो हम भोग चढ़ाए थे ना, उसमें तो भगवान जी खा लिए। पूछिए कैसे? तो भगवान के लिए चढ़ाई हो तो खाएगा कौन? ऐसे बहुत सारे 5 मिनट में एकदम छोटे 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 छोटे, क्या बोलते हैं उसको? चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट जगह के साथ। बाय बाय।